क्या है इस बॉक्स में, चलिए करते हैं अनबॉक्स। ये है ट्रूब्स हाइप ट्रू वायरलेस हेडसेट। कॉम्पैक्ट, स्टाइलिश और कानों में एकदम फिट बैठने वाला डिजाइन। बॉक्स में आपको मिलता है टाइप सी चार्जिंग केबल, चार्जिंग केस और 2 ईयरबड्स। हर ईयरबड में है 30 mAh बैटरी और केस में 250 mAh की पावर। वायरलेस वर्जन 5.3 के साथ फास्ट कनेक्शन और मिलता है 25 घंटे तक का बैकअप। टच ऑपरेशन के साथ 1-2 घंटे में फुल चार्ज टाइप सी इंटरफेस के साथ। और सबसे खास ये है प्राउडली मेड इन इंडिया प्रोडक्ट। तो देर किस बात की, अब ये खरीदें और पाइए शानदार साउंड का एक्सपीरियंस।